इग्निशन स्विच गाड़ी में बैटरी की पावर को कंट्रोल करता है। ये मेनली दो टाइप का होता है। पहला नॉर्मल इग्निशन स्विच, जिसमें बैटरी से 12 वोल्ट आती है कि ऑन करने पर इग्निशन वायर से ईसीयू, फ्यूल पंप और सेंसर्स को सप्लाई मिलती है और स्टार्ट पोजीशन पर स्टार्टर मोटर क्रैंक करता है। दूसरा होता है इमोबिलाइजर वाला इग्निशन स्विच, जिसमें की के अंदर चिप होती है। की ऑन होते ही इमोबिलाइजर ईसीयू को सिग्नल भेजता है और जब तक की वैलिड ना हो इंजन स्टार्ट अलाउ नहीं होता। इसमें भी वायरिंग में 12 बोल्ट्स होती है, लेकिन फाइनल परमिशन इमोबिलाइजर देता है। अगर इग्निशन स्विच खराब हो तो क्रैंक नहीं होगा या गाड़ी रैंडमली बंद होगी, और अगर इमोबिलाइजर फॉल्ट हो तो सेल्फ आएगा पर इंजन स्टार्ट नहीं होगा।